खाओ, खा लो। फ्रेंड्स अभी यहाँ पर प्रेम लहसुन खा रहा है। मैंने इसे लहसुन को पका के दिया है। मैंने पहले छिलके समेत इसे पकाया था, फिर प्रेम अभी छिलका उतार के खाएगा इसे। थोड़ा सा गर्म है। कैसा लगा प्रेम? अच्छा। अच्छा, अगर बच्चों की खांसी हो तो ये देना चाहिए। ये अच्छा रहता है बच्चों के लिए, क्योंकि उनकी खांसी अंदर से ठीक होएगी। खा लिया? आकर के दिखाओ। अरे वाह, वेरी गुड। कैसा था?